फ्रेंड्स, आज मैं आपको चाउमीन बनाना सिखा रही हूँ। ये चाउमीन है, बस कच्ची है, ये बाज़ार से मिल जाती है। इसको बॉईल करना है। ये नमक है, ये घी है रिफाइंड, ये वो प्याज, ये चिल्ली सॉस, ये टमाटो सॉस है, ये पत्ता गोभी है, ये शिमला मिर्च है, ये सिरका है, ये सोया सॉस है। इसको सबसे पहले हमने इसको पानी में पाके बॉईल करना है। इसमें थोड़ा सा सिरका डालना है, हाफ टेबल स्पून इसमें घी डालना है। इसको फिर हमने गैस पे रख देना है। ये उबल जाएगा 3-4 बार करने से, ये उबल जाएगा। अब ये थोड़ा जैसे ये है थिक है, थोड़ा मोटा मोटा हो जाएगा। ये देखो, ये ऐसी हो जाएगी। ये मैंने बॉईल की है और इसको धो के इसमें थोड़ा घी लगा के रख लिया है। अब ये कढ़ाई है, कढ़ाई गर्म हो चुकी है हमारी, गैस ऑन है मैंने की हुई। अब इसमें 2 चम्मच में घी डाल रही हूँ। घी गर्म हो जाए, इसमें ये मैंने 2 प्याज हैं, ये मेरे कटे हुए बारीक बारीक, ये प्याज डालिए। इसको तेज आंच पे भूनना है। इसमें साथ ही शिमला मिर्च पानी है, हाफ ये शिमला मिर्च है, मीडियम साइज की है। अगर आपके पास तो एक डाल लो। इसमें साथ ही हल्का सा नमक डाल दो, जिससे ये जल्दी हो जाएगी। ये पत्ता गोभी है, ये भी इसमें साथ ही डाल रही हूँ। इसे हमने तेज ही आंच पे ही रखना है, जिससे ये थोड़ा सा स्टीम से जल्दी हो जाए। आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो बेल दबाना ना भूलें, और लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहें इसको। ये देखिए, अब ये हो चुकी है। ये देखो, इसको ऐसे काट के देख लो, ये कट गई, हो गई है। इसमें थोड़ा सा साल्ट और डाल लें। अब ये मैं चिल्ली सॉस डाल रही हूँ। ये टमाटो सॉस है। दो 3 ड्रॉप ये सिरके के डालने हैं। ये सोया सॉस हाफ टेबल स्पून। अब इसमें ये आपने चाउमीन डाल देनी है। ये देखिए, इसको हिलाई जाइए, इसको इसे इस प्रकार हिलाना है, जिससे ये आपस में जुड़े नहीं। अगर आपने थोड़ी ब्राउन ज़्यादा खानी है तो इसमें सोया सॉस और डाल सकते हो।
नहीं तो ये हल्की सॉस चलती है। देखिए कलर कितना सुंदर दिख रहा है। अब इसको थोड़ी देर के लिए रख दो, इससे गर्म हो जाए ये। अब इसको ये देखो कि ये हमारी बन गई है, तो इसको जैसा आप पुश करके देखो कट गई तो ठीक है। अब इसको आप सजाने के लिए रख दो, बस तैयार आपकी ये आपकी तैयार है। आपको अच्छी लगे तो मेरी इसको चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें और घंटी को दबाना ना भूलें। थैंक यू।